चोर कौन सी गाड़ी चुरा कर भागा है, चलो देखते हैं। मुझे लगता है कि उसने ये गाड़ी चुराई होगी, लेकिन उससे पहले अगर इस बार परीक्षा में पास होना चाहते हो तो मैं तुम्हारी मदद करूंगी। बस तुम्हें मेरे लिए एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और इसे अपने 4 सबसे अच्छे दोस्तों को जरूर शेयर करो। जाते जाते नीचे कमेंट में जय मां सरस्वती लिखना मत भूलना। चोर की गाड़ी का तो पापड़ ही बन गया।